डॉक्टर मौलाना आझाद अल्पसंख्याक शैक्षणिक संस्था वेलफेअर असोसिएशनच्या वतीने आज रोजी सोलापुरातील रंगभवन येथे अल्पसंख्यांक निर्धार मेळाव्याचे आयोजन करण्यात आले होते अल्पसंख्याक समाजाच्या विविध विषयी तसेच येणाऱ्या अडचणींना कसे सामोरे जायचे आहे यावर मार्गदर्शन करण्यात आले यावेळी संस्थेचे अध्यक्ष हाजी एम डी शेख बोलताना म्हणाले भारत देशाला स्वातंत्र्य मिळवून देण्यात मुस्लिम समाजाचा मोठा योगदान आहे भारत देशाला स्वातंत्र्य मिळवून देण्यासाठी महात्मा गांधीजींच्या खांद्याला खांदा लावून जितका मुस्लिम समाजाने काम केलं तितकं तर आज सत्तेत बसलेल्यांनी सुद्धा केले नाही असे हाजी एम डी शेख बोलताना म्हणाले एपीजे एपीजे अब्दुल कलाम जैसे लोग भारत देश के राष्ट्रपति हो चुके हैं इस भारत देश को उन्होंने ऐसे बड़े से बड़े चाण लोग हमारे पास है इस भारत देश को आजादी मिलाकर देने में हमारा उतना ही हक हाँ और अधिकार था और हमने जितना काम भारत देश को आजादी मिलाकर देने में काम किया है ना महात्मा जी गांधी के खंदे पे खंदा लगाकर जितना मुसलमानों ने काम किया उतना सब अभी जो सत्ते में बैठे ना वो लोगों ने भी काम नहीं किया बिल्कुल नहीं किया तो हमारा सबसे ज्यादा अधिकार और हक का पहुंचता है फिर भी हम के वहां हमारा छीक चुना हक जा छीना जाता है फिर भी हम सुनकर छूपट गए क्यों हम लोगों में इतपात नहीं ना इतना आपस के झगड़े बोलो, तलवार लेके निकलते हैं हमारे लोग एजुकेशन का मामला है तो तुम के घर में बैठते आज सबसे बड़ी ताकत एजुकेशन है और बच्चों को घराने का बच्चों को पढ़ाने का आप लोगों को इत्याद दिया गया अधिकार दिया गया बुझाओं सर आप लोगों को अधिकार दिया गया नहीं दिया मैं सिर्फ आपके आठ घंटे की ड्यूटी उतना ही काफी नहीं है बच्चों को इस तरीके से तैयार करो आपको जैसा सुस्त है ना भी आने वाली पीढ़ी चलाक है है ना साहब अपने अभी पोते हमारे पोते हमको सिखाने की कोशिश करते तो अभी आने वाली पीढ़ी चलाक और होशारा है तो उनको और पढ़ा जो अधिकार दिया गया अधिकार का पूरा पूरा इस्तेमाल करो